ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਅਜੀਤ ਵੈੱਬ ਟੀਵੀ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਅਤੇ ਅਜੀਤ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਜ਼ਰ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਖਾਸ ਖਾਸ ਖਬਰਾਂ 'ਤੇ। ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰ ਰਹੇ ਭਾਜਪਾ ਵਰਕਰਾਂ 'ਤੇ ਬਟਾਲਾ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਵਰਾਈਆਂ ਲਾਠੀਆਂ। ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦਾ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਸਨਅਤਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਭਰੋਸਾ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਨ 'ਤੇ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਗੁੰਡਾ ਟੈਕਸ। ਪਠਾਨਕੋਟ ਅੱਤਵਾਦੀ ਹਮਲੇ ਦੇ ਸਬੰਧ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਕੀਤੀ ਵੱਡੀ ਕਾਰਵਾਈ, ਅਦਾਲਤ ਨੇ 3 ਸ਼ੱਕੀ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ 3 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਪੁਲਿਸ ਰਿਮਾਂਡ 'ਤੇ ਭੇਜਿਆ। ਮੁਕਤਸਰ ਵਿਖੇ ਭਿਆਨਕ ਸੜਕ ਹਾਦਸਾ, ਇੱਕ ਬੱਚੀ ਸਮੇਤ 3 ਦੀ ਮੌਤ, 5 ਜ਼ਖਮੀ। ਮੁੰਬਈ ਨੇੜੇ ਥਾਣੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ 14 ਮੈਂਬਰਾਂ ਦਾ ਕਤਲ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀਤੀ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦਾ ਦੌਰਾ ਕਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਅੱਜ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਣ ਲਈ ਪਹੁੰਚੇ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਇਲਾਹੀ ਬਾਣੀ ਸਰਵਣ ਕੀਤੀ ਤੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀਆਂ। ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਅਨੁਸਾਰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਨਸ਼ਾ ਮੁਕਤ, ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਮੁਕਤ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੀ ਦੁਬਾਰਾ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਉਨ੍ਹਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਏ। कई बार आए हुए गोल्डन टेंपल और आज फिर से आया था यहाँ पे मत्था टेकने के लिए और अरदास करने के लिए कि पंजाब के लोगों के साथ मिलके अपने को एक नया पंजाब बनाना है, नशा मुक्त पंजाब, भ्रष्टाचार मुक्त पंजाब। जैसे पहले पंजाब के लोग खुशहाल होते थे उसी तरह से अपने को पंजाब की खुशहाली वापस लेके आनी है, यही अरदास करने के लिए मैं आया था। ਬਟਾਲਾ ਵਿਖੇ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰ ਰਹੇ ਭਾਜਪਾ ਵਰਕਰਾਂ 'ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਜੰਮ ਕੇ ਲਾਠੀਆਂ ਵਰਾਈਆਂ। ਕਾਲੀਆਂ ਝੰਡੀਆਂ ਵਿਖਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਇਹ ਲੋਕ ਕੇਜਰੀਵਾਲ 'ਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਨਾਅਰੇਬਾਜ਼ੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਇਨ੍ਹਾਂ ਭਾਜਪਾ ਵਰਕਰਾਂ ਦਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਸੀ ਕਿ JNU ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਨਾਅਰੇਬਾਜ਼ੀ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇ ਕੇ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਵਿਰੋਧੀ ਹੋਣ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦਿੱਤਾ ਏ। ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਇਨ੍ਹਾਂ ਭਾਜਪਾ ਵਰਕਰਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਪਰ ਜਦ ਇਹ ਨਹੀਂ ਰੁਕੇ ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਲਾਠੀਚਾਰਜ ਕਰਨਾ ਪਿਆ। ਇਸ ਲਾਠੀਚਾਰਜ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਭਾਜਪਾ ਵਰਕਰ ਫੱਟੜ ਵੀ ਹੋ ਗਏ। ਉਧਰ ਬਟਾਲਾ ਵਿਖੇ ਰੈਲੀ ਕਰ ਰਹੇ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੇ ਮੰਚ ਤੋਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਆਗੂ ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਛੋਟੇਪੁਰ ਨੇ ਵਿਰੋਧ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਰੜਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ। ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਛੋਟੇਪੁਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਭਾਜਪਾ ਵਰਕਰ ਉਸ ਵਕਤ ਕਿੱਥੇ ਸਨ ਜਦ ਦੀਨਾਨਗਰ ਤੇ ਪਠਾਨਕੋਟ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਅੱਤਵਾਦੀਆਂ ਨੇ ਹਮਲਾ ਕਰ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਕਈ ਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਅਤੇ ਭਾਜਪਾ ਦਾ ਸੰਸਦ ਮੈਂਬਰ ਵਿਨੋਦ ਖੰਨਾ ਆਪਣਾ ਸੰਸਦੀ ਖੇਤਰ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਚਾਲ ਪੁੱਛਣ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਿਆ। ਸੁੱਚਾ ਸਿੰਘ ਛੋਟੇਪੁਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਭਲਾਈ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਏ ਤਾਂ ਭਾਜਪਾ ਅਤੇ ਹੋਰ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਿੱਜੀ ਫਾਇਦੇ ਲਈ ਉਸਦਾ ਵਿਰੋਧ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਲਾਠੀਚਾਰਜ ਹੋਇਆ, ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਰੋਕਿਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਰੋਕਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹ ਬਟਾਲੇ ਆਗਮਨ ਨਾ ਕਰੇ। ਜਿਹੜਾ ਵੇਖੋ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਗੱਦਾਰ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਦਾ ਕੋਈ ਹੱਕ ਨਹੀਂ। ਆ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਜਿਹੜੇ ਕਾਲੀਆਂ ਝੰਡੀਆਂ ਵਿਖਾਉਂਦੇ ਫਿਰਦੇ ਆ, ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਕਿਹੜੀ ਵਿਖਾਉਣੀਆਂ ਸੀ ਜਦੋਂ ਥਾਣੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ ਸੀ? ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਅਫਸਰ ਉਹਦੇ ਵਿਖਾਉਣੀਆਂ ਸੀ ਜਦੋਂ ਇਹ ਦੇਸ਼ ਤੇ ਅਟੈਕ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਹੀਰੇ ਵਰਗੇ ਜਵਾਨ ਮਾਰੇ ਗਏ, ਕਦੋਂ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ? ਉਹ ਤਾਂ ਝੰਡੀਆਂ ਵਿਖਾਉਂਦੇ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਤੁਸੀਂ ਮਰ ਦੋ, ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ MP ਕਦੀ ਇੱਥੇ ਵੜਿਆ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਝੰਡੀਆਂ ਵਿਖਾਉਂਦੇ ਫਿਰਦੇ ਹੋ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਝੰਡਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਦਿਲੋਈ ਫੱਕਰ ਆਦਮੀ ਇਹਨੂੰ ਹੱਕਾਂ ਦੇ ਚੁੱਕਦੇ ਬਟਾਲੇ ਵਾਲੇ, ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ। ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਨਸ਼ਿਆਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ, ਇਕਲਾ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜੋ ਕਾਲੀਆਂ ਭੇਡਾਂ ਕਿੱਥੋਂ ਜੰਮ ਪਈਆਂ। ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਬੱਚਾ ਬੱਚਾ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਰਾਜ ਮੰਗ ਲਈ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਬਚਾਉਣ ਲਈ, ਕਿਸਾਨ ਬਚਾਉਣ ਲਈ, ਇੰਡਸਟਰੀ ਬਚਾਉਣ ਲਈ, ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਅਸੀਂ ਕੁੰਡਾ ਲਾ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਸਮਾਪਤ ਕਰਨ ਲਈ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਜਿਹੜੇ ਇਮਾਨਦਾਰ ਪੁਲਿਸ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜੇ ਲੁੱਟਮਾਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਆ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ, ਬਟਾਲਾ ਅਤੇ ਕਪੂਰਥਲਾ ਦਾ ਦੌਰਾ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜਲੰਧਰ ਪਹੁੰਚੇ, ਜਿੱਥੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਨਅਤਕਾਰਾਂ ਤੇ ਵਪਾਰੀਆਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ। ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਚੋਣ ਮਨੋਰਥ ਪੱਤਰ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਲਈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਮਿਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲੀ ਏ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਦਾਅਵੇ ਨਾਲ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਕੈਪਟਨ ਅਤੇ ਬਾਦਲ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਾਣਦੇ ਨੇ। ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੂਜੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ AC ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਆਪਣਾ ਚੋਣ ਮਨੋਰਥ ਪੱਤਰ ਤਿਆਰ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਚੋਣ ਮਨੋਰਥ ਪੱਤਰ ਲੋਕ ਆਪ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ।
केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली की तरह पंजाब नूं भी भ्रिष्टाचार मुक्त करना उन्होंने पहली कोशिश होगी। उन्होंने कहा कि पंजाब अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार बनने के एक महीने के अंदर ही हर तरह का गुंडा टैक्स खत्म कर दिया जाएगा। उन्हें पंजाब की सनत के दूजे राज्यों में जाने पर चिंता का प्रगटावा करदिया कहा कि आम आदमी पार्टी की सरकार बनने ना सिर्फ पंजाब की सनत वापस लिया जाएगी सगों इस सनत नूं देश अंदर सब तो ज्यादा वधिया बनाया जाएगा। पंजाब की सनत नूं मुड़ पैरां ते खड़ा करन लई व्यापारियों की सलाह के नाल ही नीति बनाई जाएगी। केजरीवाल ने कहा कि वह मुड़ पंजाब का दौरा मई या जून महीने विच करन जा रहे ने उदों तक सनतकार एक ब्लू प्रिंट तैयार कर लैण तां कि उसनूं चोण मनोरथ पत्र विच शामिल किया जा सके। जलंधर के सनतकार आम आदमी पार्टी की इस नीति तो काफ़ी प्रभावित नजर आ रहे सन। यहाँ तक पहुँचता है वो भी महंगा पहुँचता है और आपका जो फिनिश प्रोडक्ट देश के कोने कोने में जाता है वो भी महंगा है क्योंकि दोनों तरफ का फ्रेट लगता है। एक ही चीज मैं कहना चाहता हूँ, हर चीज का समाधान है जी, अगर हम लोग सब लोग मिलके बैठेंगे, मेरे पास समाधान नहीं है, मेरा तो छोटा सा दिमाग है, लेकिन इस कमरे के अंदर जितने इतने सारे लोग बैठे हैं इन सबका दिमाग एक साथ लगेगा तो मेरे को नहीं लगता ऐसी कोई समस्या है जिस समस्या का हम लोग बैठ के समाधान नहीं निकाल सकते। आज मैं आपको एक एश्योरेंस देके जा रहा हूं, आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी, इंडस्ट्री से लेके ट्रेड से रिलेटेड जितनी भी पॉलिसीज बनेगी कोई भी पॉलिसी आपकी मंजूरी के बिना नहीं बनेगी। मैं कंसल्टेशन नहीं कह रहा, आपसे विचार नहीं, आपसे मंजूरी लेके बनेगी, बिकॉज आज पंजाब की हालत बहुत खराब है। मुझे पूरी उम्मीद है कि 5 साल की सरकार के अंदर हम इसको वापस पंजाब को वही इंडस्ट्रियल जोन बनाएंगे जो पहले इसकी जो ग्लोरी थी और पूरे देश के अंदर इसको वी विल मेक इट मोस्ट अट्रैक्टिव फॉर द इन्वेस्टमेंट इन द कंट्री। हमारे हम अपना मैनिफेस्टो लेकर लाए थे वैसे, लेकिन उसमें से तकरीबन 8-10 क्वेश्चन तो आपने पहले ही हल कर दिए। मैं श्री सीएम साहब को ये आश्वासन देना चाहता हूँ कि हमारा समाज आपके साथ तन मन धन से बिल्कुल साथ है। यहाँ पे सब अग्रवाल समाज के अपने भाई बहन माताएं बुजुर्ग बैठे हैं, अग्रवाल समाज के लोग वैश्य समाज के लोग अधिकतर व्यापार और इंडस्ट्री से जुड़े रहते हैं। दो शब्द उसके बारे में भी बोलना चाहूंगा। मैं पिछले 3-4 दिन में इंडस्ट्री एसोसिएशन और ट्रेड एसोसिएशन से खूब मिला हूं जी। सबकी एक ही शिकायत है कि एक्सटॉर्शन और करप्शन इतना ज्यादा हो चुका है पंजाब के अंदर और उसकी वजह से इंडस्ट्री उठ उठ के बाहर जा रही है। दिल्ली में भ्रष्टाचार कम करा और पंजाब में करके दिखाएंगे। तो नियत की बात है, आम आदमी पार्टी ईमानदार लोगों की पार्टी है, हम भी आप ही में से आए हुए, कोई नेता तो है नहीं, हम भी आप ही की तरह हैं, तो उस दुख दर्द को पीड़ा को समझते हैं, अंदर आके इसी को दूर करना है। ये चुनाव भी आप लोगों को लड़ना है, अगर अपने को नया पंजाब बनाना है, पंजाब के अंदर सुधार करने हैं तो अपने को सबको मिलके इसको लड़ना है। पठानकोट स्थित हवाई फौज के अड्डे ते हुए हमले के मामले विच पाकिस्तान ने वड्डी कार्रवाई की है। इस संबंध विच पाकिस्तान की एक अदालत ने 3 दोषियों नूं पुलिस रिमांड ते भेजा है। कहा जा रहा है कि ये दोषी हमले की साजिश विच शामिल सन। भारत लगातार पाकिस्तान तो हमले के जिम्मेवारा ते कार्रवाई की मांग करता रहा है ते भारत ने इस संबंधी पाकिस्तान नूं सबूत भी सौंपे सन, पर अजे तक अतवादियों ते कोई ढुकवीं कार्रवाई नहीं हुई सी। हुण हमले की साजिश विच शामिल 3 शक्की व्यक्तियों का रिमांड मिलने तो बाद उम्मीद प्रगट की जा रही है कि पाकिस्तान इस संबंध विच कार्रवाई लई गंभीर कोशिशां कर रहा है। मुक्तसर विखे कार अते टैंकर दी आमो सामने टक्कर होण नाल 3 लोगों की मौत हो गई जबकि 5 गंभीर फट्टड़ हो गए। मिली जानकारी अनुसार कार चालक रमनदीप सिंह अपनी पत्नी अते रिश्तेदारां नाल व्याह तो बाद पहली बार अपने सोहरे पिंड जा रहा सी कि बोदीवाला पिंड विखे सामने तो तेज़ रफ्तार टैंकर ने कार नूं टक्कर मार दिती। टक्कर इन्नी भयानक सी कि कार सवार 3 लोगों की मौके ते ही मौत हो गई। मृतक रमनदीप सिंह का कुछ दिन पहला ही व्याह होया सी। हादसे विच उसकी पत्नी गंभीर रूप विच जख्मी
जख्मी हुई है जिसका बठिंडा के हस्पताल में इलाज चल रहा है। रमनदीप के नाल उसके दो होर रिश्तेदारों की भी मौत हुई है। मरण वालों में एक छोटी बच्ची भी शामिल है। इस हादसे में टैंकर चालक और उसका सहायक भी जख्मी होया है। पुलिस ने पोस्टमार्टम करवाने तो बाद लाशां मृतकों के परिवार वालों के हवाले कर दित्तियां, जबकि फटड़ा का इलाज करवाया जा रहा है। एक्सीडेंट होया स्विफ्ट कार का टेंटर का। इस स्विफ्ट कार के छे जने से जिन्हों चो तिना की मौत हो गई। तो कैंटर का जो ड्राइवर सीगा वो भी सट्टा लगी हैं। वो तेज रफ्तार ना चला रहा कैंटर, ये अरनी वाले के रहने वाले पिंड बुरज सिद्धमा जा रहे थे। जख्मी हूँ बठिंडे रैफर कर दिए। जम्मू कश्मीर वेखे गए तीन शक्की अतवादी पठानकोट दाखिल हो सकते हैं। जम्मू कश्मीर पुलिस तो मिले इस अलर्ट तो बाद हुण पठानकोट पुलिस भी सावधान हो गई है। पुलिस ने जम्मू अते पंजाब दी सरहद ते माधोपुर विखे नाकाबंदी कर आण जाण वालियां सारियां गड्डियां दी चैकिंग शुरू कर दित्ती है। पुलिस अधिकारियों का कहना है कि तीन शक्की व्यक्तियों नूं वेखे जाण तो बाद किसी भी तरह की ढिल नहीं वरती जा रही। पुलिस के जवान हर गड्डी की तलाशी तो बाद ही उस नूं अगे भेज रहे ने। एक गड्डी बारे अफसर वालों हुक्म है भी एक गड्डी JK 029 5732 है। वो संबंध में ना अं कल चैकिंग कर रहे हैं। तो जी फोर्स जी है वो अपने थाने तो भी मंगाई है। तो अपनी जी फोर्स है जी अलर्ट हो गए नाके की ड्यूटी कर रही है। मुंबई नेड़े थाने विच एक व्यक्ति ने अपने ही परिवार के 14 लोगों का कतल करके खुदकुशी कर ली। इस दर्दनाक घटना की जांच कर रही पुलिस मुताबक शनिवार रात 12 बजे के करीब हसन वरेकर ने पार्टी के बहाने अपने परिवारक मैंबरां नूं घर बुलाया ते खाने विच कोई जहरीली चीज खुआ के बेहोश कर दिता। इस तो बाद उसने सारियां दा चाकू नाल गला वट दिता। बाद विच हसन ने आप भी फाहा लैके खुदकुशी कर ली। इस घटना विच हसन की भैण जिंदा बची है जिसने इस घटना की जानकारी अपने गुआंढियों नूं दित्ती। मृतकों विच हसन की पत्नी, दो बच्चे, माता पिता अते दो भैणां भी शामिल ने। इस तो बाद उसने एक एक करके चार होर रिश्तेदार औरतों नूं भी मार दिता। पुलिस ने मृतकों दीआं लाशां नूं पोस्टमार्टम लई भिजवा के घटना की जांच शुरू कर दित्ती है। अमरीका विच सिख धर्म के प्रचार ते प्रसार उत्ते $4 लाख खर्च किए जाणगे। सिखां उत्ते हो रहे नस्ली हमलों नूं रोकण लई पूरे अमरीका विच जागरूकता मुहिम चलाई जाएगी जिस उत्ते यह पूरा पैसा खर्च किया जाएगा। इस बारे जानकारी देंदिया नैशनल सिख कंपेन दे मुखी राजवंत सिंह ने अमरीका दे शहर सान फ्रांसिस्को विखे मीडिया नूं दस्या कि $4 लाख सिखी दे प्रचार ते खर्च किते जाणगे। पहली वार सिखां ने इन्नी वड्डी रकम सिख विरसे ते खर्च करन लई इक समागम दौरान इकट्ठी कीती ए। समागम विच अमरीका दे सिख कारोबारी, सिलिकॉन वैली दे IT माहिर, डॉक्टर ते होर उगे लोग शामिल होए। कैनेडा दे सूबे अल्बर्टा विखे प्रोग्रेसिव कंजरवेटिव पार्टी वल्लों नामजदगी चोण करवाउण उपरंत प्रभदीप सिंह नूं विधानसभा हलका कैलगरी ग्रीनवे दी जिमनी चोण लई अपना उम्मीदवार बनाया गया है। साबका मंत्री मनमीत सिंह भुल्लर दी सड़क हादसे विच हुई मौत तो बाद ए सीट खाली हुई सी। हुण इस जिमनी चोण विच लिबरल पार्टी वल्लों खलील करबानी, NDP पार्टी वल्लों बीबी रूप राय, वाइल्ड रोज पार्टी वल्लों दविंदर तूर अते प्रोग्रेसिव कंजरवेटिव पार्टी वल्लों प्रभदीप सिंह चोण मैदान विच ने। वर्णनयोग है कि इस हलके विच तीन उम्मीदवार पंजाबी भाईचारे दे अते एक उम्मीदवार पाकिस्तानी भाईचारे नाल संबंधित है। हुण इन्हां सारिआं उम्मीदवारां विच फसवां मुकाबला होण दे पूरे आसार ने। सारी कम्यूनिटी का बहुत बहुत धन्यवादी हाँ कि उन्होंने जो बोर्ड का डिसीजन उन्होंने सलरीफाई किया तो वो स्टैंप ला के उन्होंने पक्का किया। तो जिन्हें भी सारे वॉलंटियर से उन्होंने बहुत हार्ड वर्क किया दिन रात एक खिलाड़ के। तो इस करके हम मैं सारे यकीन दवा कि इस तरह ही अगली इलेक्शन जी March 2 वो जीत के PC पार्टी की ही रहूगी। इस नाल ही अजीत खबरों का यह बुलेटिन खत्म हुंदा है। कुछ होर नवीं खबरों नाल फिर तो हाजिर होवांगे। तद तक लई इजाजत दिओ, सत श्री अकाल।